मैं अक्सर सोचता हूँ कि हम क्यों इतना डरते हैं तन्हाई से। ऐसे क्या गुनाहगार हैं कि खुद के साए से डरते हैं हम? क्यों चाहते हैं किसी का साथ? क्यों अकेला होने से घबराते हैं? तन्हाई इस लफ्ज़ में ही सुकून है, एक राहत है, सुरूर है। जिस्मानियत से ऊपर, रूहानियत से रूबरू तन्हाई, ये वो एहसास है कि जब सांस की साज सुनाई दे, दिल के राग गूंज उठें, बेसाख्ता तुम झूम उठो, कुदरत के राग पर रक्स करो। तन्हाई ये खूबसूरत सा राज है, पोशीदा सात पर्दों में कहीं छुपा सा। मैं तो मानता हूँ कि खुशकिस्मत है वो जो इससे जा मिले, जो इस अफरा तफरी में भी अकेला तन्हा वक्त गुजार सके। तुम हो और तुम्हारा अक्स, तन्हाई ये मोहब्बत नहीं इश्क है, इश्क से बढ़कर शिद्दत से भरपूर मुवद्दत है। ये वो एहसास है कि जब इंसान तख्लीकार से हम कलाम हो, कुछ रंज हो, कुछ मलाल हो, कुछ तस्कीन, कुछ आराम हो। तन्हाई जनाब यही तो मौका है इश्क से बढ़ जाने का, महबूब को ओढ़ कर महबूब हो जाने का। यही तो वो लम्हा है कि जिसके बारे में हीर खुद कहती है, सद्दो नी मिनु दीदो रांझा, मिनु हीर ना आखो कोई। वो इश्क ही क्या है कि जिसको पाया जाए, जिसकी जुस्तजू मिट जाए। वो इश्क नहीं शायद प्यार है, शिद्दत से अधूरा, बेशौक, फीका, बेरंग। रंग तो उस मोहब्बत में है कि जो कायल है ना मुकम्मल होने की, जिसका पाना असल में खोना है, जिसका ना होना ही होना है। जो आशिक की याद में सोए, अधरात तन्हाई में रोए, जो पत्तों की सरसराहट में, बरसात के गरजते बादलों में ही अपने महबूब को ढूंढ ले, जो रोए तो आंख से लहू टपके, हर चलती सांस में उसे ढूंढे। मोहब्बत का असल एहसास है तन्हाई, इसके रंग में रंग जाओ, इसे पालो, इसे ओढ़ लो।